BSc, MA, BA? MSc, PhD. How many degrees? 5 to 6. 6 years, 7. 5 to 6. If you study, it depends. 11. 5 to 6. 4. 6 to 7. अंश ने बताया कि सब ज्यादा से ज्यादा 11 डिग्रियां 12 डिग्रियां कोई ले सकता है. हमारे बीच एक ऐसी महान विभूति है जिनका लिम्का बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम है. मैं शायद कम डिग्रियां बता रहा हूँ, सर से मैं पूछ के और बताऊंगा. जहां तक मेरा नॉलेज है इनके पास 22 डिग्रियां हैं. 22 डिग्रियां डॉक्टर पी एच सिंह. और मैं सर से बात में ये जरूरी पूछना चाहूंगा कि थोड़ा सा दो लाइन हो जब वो आपको संबोधित करेंगे. बच्चों आप उनसे बहुत प्रेरणा ले सकते हैं कि हम लोग के लिए बहुत गर्व की बात है कि हमारे बीच से कैसे सर है 22 डिग्रियां. तो मैं मैडम का बस समय ले लूंगा. अंशिता सिंह सभी प्रतियोगियों को 2 मिनट का टाइम दिया जाएगा. उसी में आपको अपना अपना जो भी बातें हैं अपनी 2 मिनट में रखनी है. आपका समय शुरू होता है अब. गुड आफ्टरनून टू एवरीवन प्रेजेंट ओवर हियर. आई अंशिता सिंह इज गोइंग टू प्रेजेंट माय व्यूज इन फेवर ऑफ द मोशन स्वच्छ भारत अभियान. स्वच्छ भारत अभियान वॉज अ कैंपेन लॉन्च बाय आवर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर मिस्टर नरेंद्र मोदी इन द ईयर 2014. ही स्वच्छ भारत अभियान इज नॉट जस्ट अ स्लोगन, इट इज द ड्रीम ऑफ आवर फादर ऑफ नेशन महात्मा गांधी टू क्लीन इंडिया. महात्मा गांधी सेड सैनिटेशन इज नेक्स्ट टू क्लीनलीनेस. सो इफ इन इंडिया क्लीनलीनेस विल बी नॉट देयर देन इंडिया विल नॉट बिकम इंडिया विल नॉट प्रोग्रेस इन इट्स कमिंग ईयर. It was a campaign launched by our Prime Minister Narendra Modi on 2nd of October 2014. There are many rallies, there are many schools which keep their environment clean. According to many years, in 2016, the most cleanest city of India was Indore, which is in Madhya Pradesh. I would like to say, always keep your surroundings clean, neat and clean, then only cleanliness will come in your house. Start with your house, start with your house and the whole India will become clean once. Thank you. My name is Ayushi Singh. I read in class 10. स्वच्छ भारत अभियान एक नारा है. स्वच्छ भारत अभियान एक नारा नहीं है. हमें अपने भारत को बिल्कुल स्वच्छ रखना चाहिए और इसकी शुरुआत महात्मा गांधी ने मध्य प्रदेश से 1948 में की थी. नरेंद्र मोदी जो हमारे प्रधानमंत्री हैं उन्होंने 2014 में इसे फिर से स्टार्ट किया है. थैंक यू. From Central Hill School and I'm in 9th class. I want to say something about Swachh Bharat Abhiyan. It's not a slogan, we have to follow that. Swachh Bharat Abhiyan was started by firstly Mahatma Gandhi, then in 2014 our Prime Minister has started again Narendra Modi. He wants that our India was clean and good and green country. And Mahatma Gandhi also think that our India was to clean. Firstly, for cleanness in India, we have to start from our home, from us. And firstly, we have to clean ourselves, then home, then colony, then city, then India. So everything start from the least point. So we have to start from us. Cleanness is very good for the health also, and for in looking cleanness will done, then our country will also look beautiful and
recognition. That's not good. So we have to clean our India. That anyone's loved in India. They say that India is the best and beautiful country in the world. Thank you and have a nice day. I want to say in favor of this topic, that is, clean India is not just a slogan. So as the topic says, clean India is just not a slogan. So we have to work on it, and firstly it should be start from us, not from the others. We should not say others to clean, but first we should clean it. Clean ourselves, our surroundings. So as it starts from making public toilets in the public, so nobody can go outside and all. And everyone should keep themselves clean, so that anyone come, so they do not get chance to say anything wrong about our India, and India become the world cleanest country in the world. Thank you. We are every human beings, and I'm here to present my view about the Swachh Bharat Abhiyan. स्वच्छ भारत अभियान एक अभियान चला है कि गंदगी को मिटाने के लिए कूड़ा करकट जितना भी रैपर्स वगैरह है, लेकिन मेरे हिसाब से स्वच्छ भारत अभियान हमारी सोच से शुरू होती है. हमारी जब तक सोच वैसी नहीं रहेगी तब तक हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं. हमारी जब सोच स्वच्छ रहेगी तभी हम अपने घर को स्वच्छ रखेंगे, तभी हम अपने मोहल्ले को और फिर अपने शहर और फिर अपने देश को स्वच्छ करेंगे. और हमारी सोच से स्वच्छता सही नहीं, जैसे कि यहाँ पे लड़कियों को नहीं पढ़ाया जा रहा है, ये भी एक सोच है कि ये स्वच्छता मतलब बनाए रखे. एंड स्वच्छता अभियान जैसे कि हमारा देश गांव जो है हमारा एक इज द बैकबोन ऑफ अवर कंट्री, तो पहले हमें स्वच्छता गांव से शुरू करना चाहिए, ना कि शहर से मतलब होता है कि स्वच्छ रहना चाहिए, लेकिन गांव को भी वैसे ही स्वच्छ रहना चाहिए. थैंक यू. ओके सीनियर ग्रुप में प्रेजेंट हियर माइसेल्फ सोनिया सिंह एंड आई एम इन द फेवर ऑफ स्वच्छ भारत अभियान. स्वच्छ भारत अभियान एक हमारे प्रधानमंत्री द्वारा चलाया गया अभियान है स्वच्छता के लिए, जो दो अक्टूबर 2014 में हमारे प्रधानमंत्री ने खुद इस आयोजन में खुद झाड़ू लगा के इसकी शुरुआत की थी. और स्वच्छता बहुत ज़रूरी है ताकि हमारा देश सुंदर बन सके और हमारे दार्शनिक स्थल भी साफ सुथरे हो और देश विदेश से लोग देखने आए हमारे देश को और देश सुंदर हो ताकि एक सपनों का देश बन सके. और I study in class 8. I am going to tell you about in the favor of that clean India is not in the favor of government. We should also do it. We should also change the thinking, because the government is little and we have made the government, and we have to also work on it. Clean India is not clean India is the thinking of our Honorable Prime Minister Mr. Narendra Modi, and he has also started in all parts of the country, and he is going to work on until he is there, and we have to also continue it. We have to not only think that our house is one where we live, it is only our house, our whole country, whole state is our house, and we have to clean everywhere, and we have to say to others also to clean it. We have to develop other thinking, other thinking to do it. Thank you. मैं स्वच्छता के विपक्ष में बोलना चाहता हूँ. स्वच्छता केवल सरकार से ही नहीं बल्कि हमें भी करनी चाहिए, जिससे हम अपने देश को स्वच्छ रख सकते हैं. और इसकी शुरुआत गांधी जी ने की थी, और 2014 में श्री नरेंद्र मोदी जी ने इसकी शुरुआत की. घबराओ नहीं बेटा. And I am in the favor of Swachh Bharat Abhiyan.
ये एक सरकार की जिम्मेदारी है कि स्वच्छ भारत अभियान चलाएं, पहले वो लागू करें, उसके बाद हमें उसके रूल्स को फॉलो करना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं नरेंद्र मोदी जी ने 2014 में ये स्वच्छ भारत अभियान किया था। अब वो हमारी जिम्मेदारी भी बनती है कि हम उस स्वच्छ भारत अभियान को करें। पहले हमें अपने गांव को स्वच्छ करना चाहिए, उसके बाद हमें शहरों में स्वच्छ करना चाहिए। ये ना सिर्फ हमारी आपकी जिम्मेदारी है बल्कि हर एक नागरिक की जिम्मेदारी है जो इस भारत में रहता है, क्योंकि जब बाहरी देशों से लोग आते हैं तो वो हमारे देश के बारे में बात करते हैं कि ये देश स्वच्छ नहीं है। थैंक यू। ओके, स्वच्छ भारत को स्वच्छ करना सिर्फ सरकार की जिम्मेदारी नहीं है, ये हमारी भी बनती है और सब लोग को भारत स्वच्छ रखना चाहिए और स्वच्छ रखना चाहिए। अगर स्वच्छ रहेगा भारत तो दुनिया में स्वच्छता के मामले में हमारी भारत सबसे आगे रहेगी। थैंक यू। क्लास 6 माय टॉपिक इज टू स्वच्छ भारत अभियान। मैं ये कहना चाहूँगा कि हमें बस सरकार पे डिपेंड नहीं रहना चाहिए, हमें खुद भी कुछ करना चाहिए। अगर हम खुद भी कुछ करें और सरकार भी कुछ करे तो हमारा देश स्वच्छ हो जाएगा और दुनिया में हमारा भारत सबसे पहले पे आ जाएगा। थैंक यू। नमस्ते। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का विकास होता है, लेकिन शरीर स्वस्थ कब रहेगा? जब हमारे आसपास, हमारा घर, हमारा समाज स्वच्छ होगा। भारत को स्वच्छ बनाना है तो सबसे पहले पहल हमें अपने आप से शुरू करनी होगी। सिर्फ अपने आप को नहीं, अपने घर को, अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ बना करके हम भारत को स्वच्छ बना सकते हैं। तो इसके लिए सिर्फ हमें सरकार को जिम्मेदार नहीं ठहराना है, अपने आप से शुरुआत करनी है। तो कभी भी कोई टॉपिक दिया जाता है तो कम से कम आप लोग उसको एक बार पढ़िए कि क्या बोला जा रहा है और उसके अनुसार उसको डिस्क्राइब कीजिए। पहले डिबेट का मतलब ये होता है आप पहले बताएंगे कि फेवर में है या अनफेवर में है, उसके बाद पहले आप टॉपिक डिस्क्राइब करें, मैं इसके पक्ष में हूँ या विपक्ष में हूँ, ये बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहरहाल सारे बच्चों ने बहुत अच्छा प्रयास किया। आपको बहुत कम से आगे इंटरव्यूज में जाएंगे, आप बड़ी बड़े समारोह में जाएंगे, आप इंटरव्यू बोर्ड पेश करेंगे, तो आपको एक तो कॉन्फिडेंट अंदर अपने रहना चाहिए, आत्मविश्वास। तो इसकी प्रैक्टिस कैसे करें? जैसे आप स्टेज पे आए तो कुछ बच्चे भूल रहे थे, कुछ घबरा रहे थे, आप घबराइए नहीं। और ये कैसे होगा? आप घर में प्रैक्टिस शुरू करिए। जैसे आपको डिबेट का टॉपिक मिले, आप डिबेट याद करिए, उसको लिखिए और उसको सुनानी है। सुनाने का सबसे अच्छा तरीका है जब मम्मी टीवी के आगे बैठती है तो टीवी स्क्रीन के सामने खड़े हो जाइए, टीवी ऑफ कर दीजिए, उसे कहिए आप मुझको देखिए। या घर में जितने लोग टीवी के आगे बैठे हैं, टीवी के आगे आप खड़े हो जाइए, टीवी ऑफ कर दीजिए, लोगों के सामने बोलने की प्रैक्टिस कीजिए, अपने दोस्तों के सामने, अपने पेरेंट्स के सामने, कि उनको कहिए नहीं आप सुनिए। तो आप जब लोगों के सामने बोलेंगे ना तो धीरे धीरे आपकी झिझक खुलेगी, मैं समझता हूँ। क्योंकि स्टेज पे जाके बोलना पहली बार किसी भी बच्चे के लिए बड़े लोगों के लिए भी बहुत मुश्किल काम होता है। बहुत अच्छी बात है कि इन्होंने शुरुआत की, आपने शुरुआत की और सब मैं चाहूँगा सब लोग जोरदार तालियों से बच्चों का। इसके लिए मैं एक शब्द कहना चाहूँगी कि आप सभी को पता है इंग्लिश का अल्फाबेट फर्स्ट लेटर होता है ए, और वो फर्स्ट टाइम आपके स्पेलिंग में आता है, 1000 की फर्स्ट टाइम स्पेलिंग में आता है। इसका मतलब ये है कि वो 999 कोशिश करने के बाद 1000वें में पहली बार उसका प्रेजेंटेशन हुआ है। तो ये आपकी कोशिश बेकार नहीं जाती है, ये कहीं ना कहीं आपके अंदर इम्प्रूवमेंट लाती है, आपको परफेक्ट बनाती है। तो बहुत अच्छी कोशिश और बहुत आशा के साथ नेक्स्ट टाइम और भी बच्चे होंगे और कभी भी स्टेज फेस करने से आपको बहुत कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, तो ये करना बहुत ज़रूरी है और आप सभी आएँ इसके लिए। बहुत अच्छा, बहुत धन्यवाद। नरेंद्र जी से कहूँगा जरा कि फोटोग्राफ सारे बच्चों का खींच लें। नरेंद्र जी कहाँ गए?